सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थी इंडिया ग्रो में। फ्रेंड्स, आज हम चर्चा करेंगे कुछ सीजनल बीमारियों पर, यानी जो मौसम के हिसाब से आती हैं। और आजकल सर्दियों का वक्त चल रहा है, तो इस मौसम में कफ, कोल्ड और फीवर जैसे जो केस हैं वो हर रोज़ हमें हमारे घर आसपास देखने को मिलते हैं। और ये केसेस ज़्यादातर बच्चे और बुज़ुर्ग को ज़्यादा परेशान करते हैं। फ्रेंड्स, जब भी हमें जुकाम होता है, बच्चे और बुज़ुर्ग इन लोगों में बहुत बेचैनी रहती है और रात को ये चीज़ें ज़्यादा बढ़ जाती हैं, उनको ज़्यादा परेशान करती हैं। ये सब परेशानियाँ जितने ज़्यादा दिन हमारे शरीर में रहेंगी, उतना ही परेशानी हमारी बढ़ती जाएगी। तो इन बीमारियों से बचने के लिए मैं आज आपको 3 ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपको हमेशा घर में रखनी चाहिए। किसी भी इमरजेंसी में आप इनका यूज़ कर सकते हैं। एलोपैथी की बजाय आपको आयुर्वेद या होम्योपैथी की मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि इनके साइड इफ़ेक्ट ना के बराबर होते हैं। तो आइए जानते हैं इन मेडिसिन के बारे में। पहली जो मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है एकोनाइट 30। ये 30 पोटेंसी में यूज़ करनी है फ्रेंड्स। एकोनाइट ACONITE, एकोनाइट 30। जब भी आपको लगे कि आपको ठंड लग गई है, सिर दर्द है, हल्का हल्का जुकाम होने की शिकायत है, बदन दर्द शुरू हो गया है, लगता है कि बुखार होने वाला है, या सूखी खांसी की शुरुआत, नाक से पानी आना, जब भी आपको ये लक्षण दिखाई दें, आप एकोनाइट 30 की 2-2 बूंदें दिन में 4 बार प्रयोग करें और 4 से 5 दिन लगातार करें। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अब बात करते हैं इसकी जो सेकंड मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है फेरम फोज 6x पोटेंसी में होती है फ्रेंड्स। ये आपको टेबलेट फॉर्म में मिलती है। फ्रेंड्स, इन दवाइयों के नाम जो हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, आप वहाँ से भी इनके नाम देख सकते हैं। फेरम फोज FERRUMPHOS 6x पोटेंसी में होती है फ्रेंड्स ये, और टेबलेट फॉर्म में होती है। इसको आप कैसे यूज़ करना है, इसके 4 टेबलेट 1 गिलास गर्म पानी में डालिए और दिन में 3 बार प्रयोग करें। 4 से 5 दिन लगातार प्रयोग करें। सर्दी से जुड़ी हर परेशानी में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जुकाम, बुखार, कफ, सर दर्द, बदन दर्द आदि, इन सब में आप इसका प्रयोग आसानी से कीजिए और इसका लाभ उठाइए। अब तीसरी जो मेडिसिन है फ्रेंड्स, वो है एक जानी पहचानी मेडिसिन जो बहुत सी बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है अलग अलग रूप में। तो इसका नाम है फ्रेंड्स आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में है। आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में अगर आपका जुकाम बहुत ज़्यादा पक गया है या लंबे समय से जुकाम बना हुआ है, गला दर्द कर रहा है, बुखार लग रहा है, बदन टूट रहा है, वीकनेस फील हो रही है और रात को आपकी परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हो, तो आप आर्सेनिक एल्बम 30 का प्रयोग करें। 2-2 बूंदें दिन में 4 बार, जब तक आपकी परेशानी बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए तब तक 5 से 6 दिन आप इसका लगातार प्रयोग करें। आप देखेंगे कि आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है और आप घर पे ही बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। कैसी लगी प्लीज़ शेयर कीजिए फ्रेंड्स, कमेंट करें और फ्रेंड्स अपना ध्यान रखें।